unit number 3, that is central processor organization and pipeline processing. And the course outcome of this unit is illustrate central processor organization and pipeline processing. Okay. So the first topic of this unit number 3 is 3.1, that is general register organization of CPU. We already studied that there are a set of general purpose register in every processor, okay, which can store a few bits like 4-bit, 8-bit, 12-bit, 16-bits of a content. Okay. So whenever we have to perform any operation, any execution, the first we are taking an instruction from the memory and we are placing in register. Okay. Then we are fetching operand from memory and placing in register. Now, when we have to take this instruction and operand from a register to arithmetical logical unit, then how the registers are selected and what type of operation it has to perform is selected, that we will learn here. Okay. So look at this figure. We are having set of registers, suppose seven registers are there. Okay. Seven registers are there and we are having common bus for selecting content from this register. So these are the common bus and which is made up of multiplexer. We learn in unit number 1 that common bus architecture using multiplexer. Okay. So we are having here multiplexer, set of multiplexer, and here all the registers are connected with this multiplexers. Okay. So this is performing common bus and this is select A input. Means here we are having set of multiplexers, here we are having three input for selecting register for transmitting content in bus A. Here we are having ALU और यहाँ पे हमारे पास दो input होंगे ALU में, A and B, means एक operand होगा A में, एक operand होगा B में. तो A operand means कहाँ से आएगा, suppose ये A bus है और ये B bus है, तो A bus में कौन सा operand ले जाना है इस register में से, वो select करेंगे हम इस मल्टीप्लेक्सर के द्वारा. यहाँ हमारे पास तीन सिलेक्शन बिट है, मीन्स 1, 2, 3, तो टोटल 3 बिट्स आर देर, इट इज़ इक्वल टू 2^3, दैट इज इक्वल टू 8. सो टोटल वी कैन सिलेक्ट 8 रजिस्टर फ्रॉम दिस सेट ऑफ रजिस्टर एंड वी कैन गेट द कंटेंट ऑफ एनी रजिस्टर इन दिस मल्टीप्लेक्सर विच विल बी पास इट इन 8. सिमिलरली हियर वी आर हैविंग सेट ऑफ मल्टीप्लेक्सर एंड विच इज गिविंग आउटपुट टू बस बी. And here we are having select B, SEL B is written here, but it is not visible here. Select B means ये 3 bit है, 2^3 is equal to 8. Again we can select one of the 8 registers. Okay, यहाँ पे 7 है but we can select 8 register. यहाँ पे 8 भी हो तो हम select कर सकते हैं. 8 register for taking its content into bus B. Okay, so we are having two bus, bus A and bus B, and बस ए में कौन सा रजिस्टर के कंटेंट चाहेंगे वो सिलेक्ट करेंगे हम यहाँ पे तीन जो इनपुट है उससे, और बी बस में कौन से रजिस्टर के कंटेंट चाहेंगे वो रजिस्टर हम सिलेक्ट करेंगे यहाँ पे सिलेक्ट बी इनपुट है उससे, और फिर जो भी ऑपरेंड ए होगा, ऑपरेंड बी होगा, वही बस के द्वारा ALU में जाएगा. उसके ऊपर कौन सा ऑपरेशन परफॉर्म करना है, कोई एरिथमेटिक ऑपरेशन है, एडिशन, सब्ट्रैक्शन, इंक्रीमेंट, डिक्रीमेंट, या कोई लॉजिकल ऑपरेशन है, एंडिंग, ऑरिंग, एक्सोरिंग. ओके, तो जो भी ऑपरेशन होगा वो ऑपरेशन सिलेक्ट करने के लिए हमारे पास है यहाँ पे 5 OPR कंट्रोल सिग्नल्स है. तो 5 मीन्स 2^5, दैट इज इक्वल टू 32. तो यहाँ पे टोटल 32 ऑपरेशन हम इंडिकेट कर सकते हैं. 32 में से कोई एक ऑपरेशन हम सिलेक्ट करेंगे, वो ऑपरेशन परफॉर्म होगा जो यहाँ पे ए बस में और बी बस में कंटेंट आया है उसके ऊपर. फिर जो भी ऑपरेशन सिलेक्ट किया वो परफॉर्म होगा, उसके बाद हमारे पास जो आउटपुट आएगा वो आउटपुट वापिस हमें किसी रजिस्टर में स्टोर करना होगा. तो ये आउटपुट जो आएगा, रिजल्ट आएगा, वो भी किसी इनमें से किसी एक रजिस्टर में स्टोर करना है हमें. तो उसके लिए यहाँ पे हमारे पास एक डिकोडर लगाया हुआ है, 3x8 डिकोडर. तो यहाँ पे हमारे अगेन 3 इनपुट है, फिर 3 इनपुट आर सिलेक्ट बी. सिलेक्ट बी मीन्स सिलेक्ट डेस्टिनेशन. अब ये 3 बिट डिसाइड करेंगे कि हमारा जो आउटपुट आया है, रिजल्ट आया है, वो कौन से रजिस्टर में जाएगा. सपोज ये बिट की वैल्यू रही 000, तो ये 0th नंबर के रजिस्टर में जाएगा. ये रहा 001, तो 1 रजिस्टर में, 1 नंबर के रजिस्टर में. सपोज 3011 रहे तो 7 नंबर के रजिस्टर में हमारा रिजल्ट स्टोर होगा. सो दिस इज डिकोडर विच इज यूजफुल फॉर सिलेक्टिंग डेस्टिनेशन रजिस्टर वंस वी आर हैविंग रिजल्ट. ओके, सो दिस इज द वे द ऑल दिस रजिस्टर्स आर कनेक्टेड विथ बस ए, बस बी, एंड वी आर हैविंग सिलेक्शन इनपुट फॉर सिलेक्टिंग ऑपरेशन, एंड देन वी आर हैविंग अगेन सिलेक्ट डेस्टिनेशन
control signals for selecting register for showing output. ओके, जो मैंने बोला वहाँ पे हमने लिखा है, फॉर एग्जाम्पल हमारे पास एक एग्जाम्पल लेंगे, वी हैव टू परफॉर्म दिस ऑपरेशन आर वन एरो आर टू प्लस आर थ्री, मीन्स आर टू और आर थ्री रजिस्टर के कंटेंट ऐड करने, उसका फिर रिजल्ट जो आएगा वो हम स्टोर करेंगे आर वन में। तो सबसे पहले मल्टीप्लेक्सर ए, ओके, उसमें सिलेक्ट होगा, सिलेक्ट ए इनपुट हमारा रहेगा आर टू, ओके, मीन्स यहाँ पे ये बस में कंटेंट जाएंगे आर टू के, तो ये बीट हो जाएंगे हमारे 010, ओके। सिमिलरली बस बी में हमारे जाएंगे कंटेंट ऑफ रजिस्टर आर थ्री, तो यहाँ पे हमारे बीट हो गए 011, मीन्स 3, तो 3 नंबर का जो रजिस्टर है उसके कंटेंट जाएंगे बस बी में। फिर ए एल यू ऑपरेशन सिलेक्ट ओ पी आर, ए एल यू टू एड, मीन्स एडिशन परफॉर्म करना है यहाँ पे, तो एडिशन के लिए जो 5 बीट की जो बाइनरी इक्वालेंट होगी वो बाइनरी इक्वालेंट यहाँ पे कंट्रोल सिग्नल जनरेट होंगे, उसके अकॉर्डिंग एडिशन ऑपरेशन सिलेक्ट होगा, देन आफ्टर परफॉर्मिंग एडिशन ऑफ आर कंटेंट ऑफ आर टू एंड आर थ्री वट एवर रिजल्ट वी विल हैव, उसे हम किसी डेस्टिनेशन रजिस्टर में स्टोर करेंगे, तो हमारा डेस्टिनेशन रजिस्टर रहेगा आर वन। सो डिकोडर डेस्टिनेशन सिलेक्टर सिलेक्ट बी विल सिलेक्ट आर वन फॉर स्टोरिंग आउटपुट, तो यहाँ पे एस सी एल डी की वैल्यू रहेगी, हमें आर वन में स्टोर करना, तो ये हो जाएंगे बीट 0, 0 एंड 1, सो बाइनरी इंडिकेशन विल बी आर वन, सो आर वन विल स्टोर अवर रिजल्ट। ओके, नाउ That's it, we will learn in next video.